Okay, so students, so we are going to start some more example on Biden distance. Example number 19 we are going to solve. In previous lecture we discussed about this kind of example in which 10 alpha 10 beta was involved. We will start with such same kind of example. See, a bridge across a valley, is as meter long. Valley matlab ek khai jaisa, right? And there is a bridge across a valley. Suppose this is a valley and we will construct a bridge of height. What is the length? H meter long. What is the length? H meter long. There is a temple in a valley directly below the bridge. Matlab valley ke niche temple hai. Directly below. Below the bridge. Bridge ke exact niche kya hai? Temple. The angle of depression, please pay attention. The angle of depression, what do you mean by depression? Upar se niche. Ya niche se upar. Depression, upar se niche. Depression is? Depression, what do you mean? Depression matlab das. So you will never keep your head like this in depression. Probably you will see. So depression is from top to bottom. So angle of depression of a top of a temple from two end of a bridge are measured. Matlab ye ek end hai A, ye hai B. Dono end se angle of depression, matlab ye angle hua, say suppose alpha. So this will be alpha. This will be what? Beta. So that will make Z here. This is beta. Any problem? Angle of depression from the two end. Matlab ek end se angle kya hai alpha? Dusre end se angle kya hai beta? Any problem? Further, two end of the bridge have measure alpha and beta. Prove that the height of the bridge, matlab this, A, B maine wahan pe le liya, A, B, C, D. What is height of the bridge? AC and BD. Chalo, AC is equal to BD is equal to height of bridge. Okay, height of the bridge is AC and BD. Now, if you name it A, B, you can write C and D here. Okay, then BC, what is height of the bridge? AD and BC. AD and BC will be height of the bridge. Further, chalo. Now, if you write this distance as K, ये पूरा डिस्टेंस कितना है h? इफ यू राइट दिस अ स्केल, व्हाट इज दिस h माइनस k? यस और नो? ओके, सो दिस इज डायग्राम इन विच सी दिस इज अ ब्रिज. हाइट ऑफ द ब्रिज इज ad एंड bc. लेंथ ऑफ ब्रिज, व्हाट इज लेंथ ऑफ द ब्रिज? h. सो टेंपल इज सिचुएटेड एट k फ्रॉम d. Okay, name it as A, B, C, D, E. You can write this point as E. So now, we have discussed about A, B and B, C, height of the bridge. Chalo. Then two triangle, which are the two triangle form? Triangle A, E, D. A, E, D. And triangle B, E, C. Okay, so in that triangle, chalo. If you apply 10 alpha there, 10 alpha, yeah. What is 10? Perpendicular upon this. So that is equal to AD upon DE. What is AD? AD pata hai aapko? So we have not considered AD. AD is height of the bridge. So height ko actually kuch lena chahiye tha. Humne liya nahi hai. So you can write, chalega, chalo AD rakho, chalega. AD upon, what is DE? K. This is 10 alpha. Okay, similarly, what is BC? From here, if you apply 10 beta, chalo, 10 beta apply karo. What is 10 beta? Perpendicular, matlab BC upon EC. BC upon EC, any problem? Now, we have not considered the height of the bridge. So, we will take it as BC upon, what is EC? H minus K. Now, I will specifically mention this as, say suppose, actually height ka H aa gaya hai. So we'll take B value, chalo, small b.
विल टेक स्मॉल बी, हाइट की वैल्यू क्या ले लेंगे स्मॉल बी, के मैंने यहाँ पे ले लिया, सो विल टेक इट एज स्मॉल बी, चलो, सो दिस इज नथिंग बट बी बाई के, आया ना, यहाँ पे भी क्या होगा बी बाई एच माइनस के, सो यहाँ पे है टेन बीटा, वी हैव टेन अल्फा, अब इसको कुछ सॉल्व करने का नहीं है, वी हैव टू फॉर्म दिस पर्टिकुलर पार्ट, क्या है वो, व्हाट इज इट, रीड इट प्रॉपरली, चलो क्या है एच टेन, क्या है पढ़ो आपके टेक्स्ट बुक में लिखना चाहिए, क्या है एच इंटू टेन अल्फा इंटू टेन बीटा अपॉन टेन अल्फा प्लस टेन बीटा, चलो हमारे पास टेन अल्फा भी है टेन बीटा है टेन अल्फा है टेन बीटा है ना, वेर इज इट, वेर इज इट, टेन अल्फा क्या है बोलो, व्हाट इज टेन अल्फा, व्हाट इज टेन अल्फा, बी बाय के इनटू व्हाट इज टेन बीटा, बी अपॉन वहां पे लिखा था हमने बी माइनस बी अपॉन तो बी अपॉन एच माइनस के, एनी प्रॉब्लम, चलो यहाँ पे भी व्हाट इज टेन अल्फा, बी अपॉन के प्लस बी अपॉन एच माइनस के, ओके फाइन, फ्रॉम हियर चलो यहाँ से व्हाट इज एलसीएम, एन सी यहाँ से बी इंटू बी क्या होगा, ये मल्टीप्लीकेशन है तो एच इंटू क्या होगा बी स्क्वायर, और नीचे इधर क्या होने वाला के इंटू एच माइनस के, एनी प्रॉब्लम, यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो व्हाट विल बी एलसीएम, यहाँ पे के बदले क्या आएगा एच माइनस के आएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा के, एनी प्रॉब्लम, चलो यहाँ पे बी दोनों में से कॉमन है, एक बात ये स्टेप इंपॉर्टेंट है ध्यान से देखो, ये बी है ये बी है, दो अलग अलग टर्म है तो कैन यू टेक बी कॉमन आउट ऑफ इट, बी कॉमन निकलेगा कि नहीं निकलेगा, नाउ व्हाट इज लेफ्ट ओवर, वन अपॉन एच माइनस के, सो लेट मी गो इन द अदर वे, चलो चलो यहां तक क्लियर है बोलो, यहां तक क्लियर, सो व्हाट विल डू बिफोर आई बिफोर वी गो फॉर एलसीएम, चलो फ्रॉम मैथमेटिक्स है इजी है, सी चलो यहाँ से कॉमन क्या निकलेगा, ऊपर से क्या है एच इंटू बी स्क्वायर, अंदर क्या बचा है वन अपॉन के अपॉन एच माइनस के, ओके यहाँ पे डिनोमिनेटर में, चलो यहाँ से कॉमन क्या निकलेगा बी, अंदर क्या बचा है वन अपॉन के प्लस वन अपॉन एच माइनस के, एनी प्रॉब्लम, एनी प्रॉब्लम, अब यहाँ से एलसीएम ले लो, चलो अब ऊपर एलसीएम नहीं लिया, ऊपर क्या है मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन में एलसीएम नहीं होता है, एलसीएम कहाँ होता है एडिशन सब्ट्रैक्शन में, सो यहाँ पे हमारे पास चलो के तो क्या आएगा एच माइनस के, यहाँ पे क्या रहेगा के, सो वन बी इज कैंसल, सो ऊपर क्या बचा एच बी इंटू चलो वन अपॉन के इंटू एच माइनस के अपॉन, अगर इसको सॉल्व करेंगे तो के प्लस एच माइनस के अपॉन एच माइनस के इंटू के, चलो ये कैंसल और ये कैंसल, प्लस के माइनस के कैंसल, सो बचा क्या एच बी अपॉन एच, दिस इज बी, सो एच एच कैंसल, सो दिस इज बी इज इक्वल टू व्हाट, हाइट ऑफ ब्रिज, आया ना, क्या प्रूव करना था आपको, क्या प्रूव करना था, ये जो आपको टर्म दिया है क्वेश्चन में दैट इज इक्वल टू व्हाट हाइट ऑफ द दैट इज इक्वल टू, ये आपको प्रूव करना था कि इसकी वैल्यू क्या है हाइट है, हाइट ऑफ ब्रिज है एंड दैट इज इक्वल टू क्या लाना था बी, सो हमने क्या स्टार्ट किया लेफ्ट हैंड साइड स्टार्ट किया, एनी प्रॉब्लम, वी स्टार्टेड फ्रॉम लेफ्ट हैंड साइड, ये दो, okay, next example of this kind is a jet plane is at vertical height h, a jet plane is at vertical height h, chalo so suppose there is a plane here, vertical height kitni hai iski h, the angle of depression of the two tank, matlab depression matlab upar se niche of the two tank of the horizontal ground are found to be measure alpha and beta, अब दिमाग में ये लगाना है कि चलो ये एक टैंक है यहाँ पे एक टैंक है दूसरी टैंक यहाँ पे है,
अल्फा एंड बीटा है, ऊपर से नीचे देख रहे हैं, राइट, अल्फा एंड बीटा, बट दूर जो होता है वो क्या आएगा, स्मॉल आएगा, नजदीक जो होगा वो ग्रेटर देन आएगा। कैसा समझा था इफ यू रिमेम्बर, अगर दूर का देखना तो मुझे थोड़ा ही ऐसा डिप्रेस करना पड़ेगा, नजदीक का देखना तो थोड़ा और एंगल बढ़ाना पड़ेगा, पैर की और यहाँ पे कुछ खड़ा है देखना है तो क्या करूंगा मैं, सिर थोड़ा और नीचे करूंगा जाना, आया ना, एक्सप्लेन किया था कि नहीं किया था मेरे पास। तो ये जो एंगल होगा वो छोटा होगा, ये बड़ा, अब छोटा कौन इसमें से, अल्फा इज ग्रेटर देन बीटा, अल्फा ये नोटेशन क्या है, अल्फा बीटा से बड़ा है, सो दिस इज बीटा एंड दिस इज अल्फा, एनी प्रॉब्लम। जेट प्लेन इज हियर एंड इट्स वर्टिकल हाइट इज h, द डिप्रेशन ऑफ टू टैंक, वन टैंक इज हियर, अनदर इज हियर, सो डिप्रेशन इज this angle, this is smaller, so beta, this is greater, so this will be alpha, okay, so ये आपका diagram हुआ, अब this is height h, so ये BC distance, मतलब distance of tank 1 कितना है k, distance of tank 2 क्या है a, total distance कितना हुआ k plus a, लेकिन दो tank के बीच में distance कितना है, what is the distance between two tank a, what is distance between two tank a, so name it. So what is AB? AB is equal to vertical height. Vertical height of jet plane. Vertical height of jet plane. Okay. Then what is DC? Distance. And you can name it as h. आप इसका नाम इधर लिख सकते हो. कितना है h? Distance of first tank. And that is equal to what k, and what is cd, cd is equal to distance, distance between two tank, chalo aapko prove kya karna hai bolo, what you have to prove, wahan pe chale jao and two triangle, chalo what are the two triangle and what you have to prove, what you have to prove, h tan alpha minus tan beta upon tan alpha into tan beta is equal to क्या लाना है, what is this, prove that the distance between the two tanks, prove that the distance between the two tanks, so you can write it is distance, distance between two tank, क्या है distance बोलो, what is distance between two tank, a, small a, मीटर है तो मीटर, किलोमीटर कुछ दिया है नहीं दिया तो लिव इट ओनली ए, लिव ओनली ए देयर, इफ नथिंग इज गिवन चलेगा, ए यूनिट लिख सकते हो। चलो अब दो ट्राइंगल की बात कर लिए, सो विच आर द टू ट्राइंगल फॉर्म, चलो विच आर द टू ट्राइंगल फॉर्म, ट्राइंगल ए सी बी ट्राइंगल एंड ट्राइंगल ए डी बी, ट्राइंगल ए डी बी दिस वन, okay, so in ACB tan alpha लगाओ, चलो जहाँ पे alpha है वहाँ पे tan alpha, what is tan alpha there, बोलो tan alpha, कौन बोलेगा tan alpha, here h upon क्या होगा k, so you can write it as AB upon BC, so that is equal to h upon k, any problem, चलो similarly tan ADB कहाँ है, where is ADB, where is ADB, ADB, can you see that triangle or not, ADB, so what you have to apply there, tan, tan beta, what is tan beta bolo, AB upon BD, AB upon BD, so what is AB here, H, what is BD, what is this BD, this entire BD, K plus A, now लेफ्ट हैंड साइड, चलो लेफ्ट हैंड साइड पे वैल्यू डालेंगे, पुट द वैल्यू इन लेफ्ट हैंड साइड, चलो स्टार्टिंग फ्रॉम लेफ्ट हैंड साइड, सो लेफ्ट हैंड साइड क्या है बोलो, h into what is tan alpha, h upon k minus tan beta क्या है, h upon k plus a upon tan alpha, what is tan alpha, h upon k into what is tan beta,
एच अपॉन के प्लस ए। चलो थोड़ा दिमाग लगा के, चलो कॉमन क्या निकलेगा वो कॉमन निकाल लो। दिस इज एच है, यहाँ पे एच है, यहाँ पे एच है, सो दिस इज विल बी एच स्क्वायर। नीचे एच इंटू एच क्या होता है, एच स्क्वायर, ये हो गया। चलो यहाँ पे वन अपॉन के बचा है, माइनस वन अपॉन क्या है, के प्लस ए अपॉन, ये एच गया, क्या बचा है, वन अपॉन के इंटू के प्लस ए। चलो अब यहाँ से एलसीएम लेना बाकी रहा, नीचे भी एलसीएम ले सकते हैं क्या, नीचे एलसीएम लेंगे क्या, नहीं, क्यों, मल्टीप्लिकेशन में एलसीएम कहाँ पे लेते हैं, एडिशन सबट्रैक्शन में लेते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, k प्लस ए होगा, व्हाट विल बी हियर k, सो दिस इज इक्वल टू, चलो यहाँ से h स्क्वायर कैंसिल, सो दिस इज k प्लस ए माइनस k अपॉन क्या आएगा एलसीएम इसका, k इंटू k प्लस ए अपॉन वन अपॉन k इंटू k प्लस ए। चलो ये दोनों के एलसीएम क्या है, सेम, कैंसिल, ऊपर से k कैंसिल, क्या बचा, व्हाट इज ए, व्हाट इज ए, डिस्टेंस बिटवीन द टू टैंक, डिस्टेंस बिटवीन द टू टैंक इज ए, सो वी गॉट दैट आंसर एज डिस्टेंस बिटवीन द टू टैंक, दिस इज इक्वल टू व्हाट, डिस्टेंस बिटवीन टू टैंक इज इक्वल टू डिस्टेंस, डिस्टेंस बिटवीन टू टैंक। ओके चलो ये हो गया, नेक्स्ट, ओके सो वन मोर टाइम, द लैडर रेस्ट अगेंस्ट अ वॉल एंड इट इज मेकिंग एंगल अल्फा, इट इज मेकिंग एंगल अल्फा, दिस इज योर फर्स्ट केस, यहां से लैडर को पुल किया, पुल किया मतलब ये रहा एरो, ओके एंड द नेक्स्ट पोजीशन इज दिस, इट इज मेकिंग एंगल बीटा विद द ग्राउंड एंड कितना स्लाइड डाउन हुआ, बी जितना स्लाइड डाउन हुआ ऊपर से, एंड हॉरिजॉन्टल कितना हटाया है, ए जितना, ये सब मैसेज ये क्वेश्चन में दिया है, आई हैव एक्सप्लेन टू यू, यू कैन रीड इट ट्वाइस एंड अंडरस्टैंड द डायग्राम, ओके नाउ सो नेम इट ए बी सी डी एंड ई, सो व्हाट इज ए बी, ए बी इज इक्वल टू व्हाट, हाइट ऑफ द वॉल, एंड हम सपोज कर लेंगे EB की वैल्यू ले लेते हैं h, व्हाट इज EB, h, सो हाइट ऑफ द वॉल क्या हुआ बेटा, व्हाट इज हाइट ऑफ द वॉल, AB, सो क्या हो गया, B plus h, B plus h इज योर हाइट ऑफ द वॉल। चलो देन यहां पे BC इज व्हाट, लैडर्स इनिशियल कंडीशन, पहले कहां पे खड़ा था, C पॉइंट पे खड़ा था, कितना एंगल था, अल्फा, हमने उसका नाम दे देना है k, ओके व्हाट इज दैट k, सो व्हाट इज bc, bc bc इज इक्वल टू k, कुछ समझ में नहीं आया तो इतना भी लिख दो चलेगा, व्हाट इज bc, लेकिन एक्चुअल क्या है ये, डिस्टेंस ऑफ अ फुट ऑफ अ लैडर फ्रॉम द वॉल इन इनिशियल कंडीशन, इनिशियल स्टेट, पहले क्या था, c के ऊपर खड़ा था, नाउ हाउ मच इज पुल्ड, CD जितना पुल किया, मतलब CD is equal to what, A, okay, what is BD, BD क्या होगा, BD will be equal to total कितना होगा, K plus A, K plus A, चलो दो triangle कौन से है, बोलो, which are the two triangle form, कौन बोलेगा, तो consider the two triangle, ACB, ACB, and triangle A D B, चलो E D B, एक्चुअली क्या होगा ये E D B, this will be E D B, triangle E D B, चलो triangle E D B, now almost all the notation are covered, so what we need is, चलो क्या चाहिए फिर अभी पढ़े, see now what is length of letter, there also we have to consider, because we are going to deal with sine and cos. Sine and cos में क्या होता है? Hypotenuse आता है कि नहीं आता? So we'll take letters length. Letters length is equal to L meters. So कितना ले लेंगे L meter? So
ट्राइंगल ए सी बी में व्हाट इज साइन अल्फा टेल मी ए सी बी हियर ए सी बी साइन अल्फा इज इक्वल टू ए बी अपॉन ए सी ओके साइन अल्फा एज इज व्हाट इज ए बी ए बी इज इक्वल टू बी प्लस एच कैन यू सी ए बी हियर ए बी इज इक्वल टू बी प्लस एच ओके अपॉन ए सी क्या है लेंथ ऑफ लेटर है कि नहीं है ये क्या लेटर है दिस इज लेटर तो उसकी लेंथ क्या हमने कंसीडर की है एल ये रहा सो साइन अल्फा हो गया व्हाट इज कॉस इन दैट पर्टिकुलर ट्राइंगल बोलो सही ट्राइंगल में कॉस क्या होगा व्हाट इज कॉस देयर कॉस अल्फा इज इक्वल टू बी सी अपॉन ए सी हाय ना कैन यू सी दिस आर अंडरस्टैंडिंग और नॉट ट्राइंगल ए सी बी की बात कर रहे हैं ए सी बी व्हाट इज ए सी बी इज हियर कॉस लगाना है ना कॉस की फॉर्मूला क्या होती है एडजेसेंट अपॉन हाइपो सो एडजेसेंट कौन सा है बीसी हाइपो कौन है एसी सो बीसी की वैल्यू क्या कंसीडर की है हमने के दिस इज इक्वल टू के बाय एल ओके नाउ न्यू ट्राइंगल अनदर ट्राइंगल चलो सी द ट्राइंगल कौन सा ई डी बी ये रहा ई डी बी कैन यू सी दैट ई डी ना we are applying sin theta sin theta kya hota hai perpendicular upon hypotenuse what is ed this is ed chalo okay what is ed ed kya hai h h upon this is l ye ed to ladder hai ladder ko hataya hai length to change hui nahi hai samajh aata ladder ek hi hai usko sirf hataya hai we have not reduced the length of ladder so pehle ladder ki position kya thi ac what is the last position of ladder लास्ट पोजीशन ऑफ लेटर इज व्हाट ईडी चलो साइन बीटा हो गया व्हाट इज कॉस बीटा व्हाट इज कॉस बीटा इज बीडी अपॉन बीडी अपॉन ईडी चलो व्हाट इज बीडी के प्लस ए अपॉन एल ओके चलो वी हैव टू प्रूव दैट वी हैव टू प्रूव दैट बोलो कॉस बीटा माइनस कॉस अल्फा अपॉन साइन माइनस बीटा इज इक्वल टू ए अपॉन बी चलो व्हाट इज कॉस अल्फा वी हैव गॉट दैट वैल्यू सी कॉस अल्फा इज हियर हियर ए अपॉन एल So we'll start from left hand side. We'll start from left hand side. And that is equal to what? K upon L. Cos beta. What is cos beta? Sorry. Cos beta kya hota hai? K plus A. K plus A upon L. Minus. What is cos alpha? Here. K by L upon. So sin alpha kya hai? B plus H by L minus H by L. Okay, from here, चलो यहाँ से LCM क्या है दोनों का यहाँ भी क्या है सेम सो कैंसिल हो जाएगा वो ऊपर क्या बचा K plus A minus K upon B plus H minus L. चलो plus K minus K कैंसिल प्लस एच माइनस एच कैंसिल क्या बचा ऊपर ए ये तो लाना है ए अपॉन बी ओके ऐसे ही एग्जांपल चार या पांच थे वो साथ में कर लिए सो